जो हिंदू रक्षा दल और हिस्ट्री शीटर पिंकी चौधरी लगातार कैराना की सांसद इकरा हसन का अपमान कर रहे हैं और आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रशासन की तरफ से अभी तक इनके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं किया गया है, कोई कार्रवाई नहीं की गई है। क्या ये कार्रवाई सिर्फ मुसलमानों तक सीमित रहती है? सीएम योगी एक तरफ कहते हैं कि जो भी महिला सम्मान से खिलवाड़ करेगा उसे अगले चौराहे पर यमराज मिलेंगे, मगर पिंकी चौधरी के मामले में यह सब क्यों नहीं देखने को मिल रहा? हिंदू रक्षा दल के नाम पे महिला सांसदों का अपमान किए जाने की छूट क्यों दी गई है? क्यों प्रशासन अभी तक इकरा हसन के मामले में खामोश बैठा है और कोई कार्रवाई नहीं कर रहा?